कुत्ते ने बनाई आग की साड़ी। लड़की ठंडी से तंग आकर बहुत सारी गर्म चाय पीती है और आग तापती है। ठंड कम नहीं होती तो वह कुत्ते के पास जाती है और उसे जोरदार थाप मारती है। कुत्ता डर के मारे भागता है और आग को बटोर बटोर कर साड़ी बनाता है और सिलाई मशीन से सिलाई करता है। आखिरकार कई दिनों बाद आग की चमचमाती साड़ी बनकर तैयार हो जाती है। कुत्ता ट्रैक्टर में साड़ी लाद कर लड़की के पास लाता है और उन्हें थमा देता है। लड़की आग की साड़ी पहनती है और गर्मी से खुश होकर उछलने कूदने लगती है। अब लड़की गर्म साड़ी में मजे से बिरयानी खाती है, लेकिन कुत्ता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।